बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं व्यूअर्स आप? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ है अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। आज मैं आपके लिए एक ऐसे कहवे की रेसिपी लेके आई हूँ जो आपकी ज़िंदगी को आसान बना देगा। ये मेरा अपना आजमाया हुआ कहवा है और ये मेरी गारंटी है कि आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपको 100% रिजल्ट आज की वीडियो आपकी बेहद फरमाइश पे बनाई है, क्योंकि मुझे बहुत सारे कॉमेंट्स मिले थे कि ऐसा कोई कहवा बताए जिसके पीने से गले में बनने वाला रेशा ख़त्म हो जाए, पुरानी से पुरानी खांसी जो सालों साल आपके चेस्ट पर बलगम जमा होता है वो भी ख़त्म हो जाए। रेशा और बलगम जो एक ऐसा मसला है जो आपकी ज़िंदगी को अजीरन बना देता है। ये सूरत हाल काफ़ी तकलीफ़ देह होती है। आज मैं आपको एक ऐसा आज़मूदा नुस्खा बताऊंगी जिससे खांसी, बलगम, गले में अटक जाने वाला रेशा, नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब और गले का बैठ जाना, गले की खराश, ये सब चीज़ें जो है ना इस कहवे से हल हो जाती हैं। और इसके अलावा सालों साल जिनकी चेस्ट पर बलगम जमी रहती है और एलर्जी होती है, ज़ुकाम, बुखार, खांसी की शिकायत होती है, इन सब चीज़ों से आपको मुकम्मल निजात मिल जाएगी। आपने वीडियो को पूरा देखना है, कोई वीडियो को कोई स्टेप भी स्किप नहीं करना, ताकि आपको वीडियो की हर चीज़ और हर एक कहवे बनाने का मुकम्मल आपको रेसिपी मिल सके। और जो लोग मेरे चैनल पे बिल्कुल न्यू हैं, फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, जो पहले देख चुके हैं उनकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल को प्रेस करें, रेसिपी अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चलें फिर अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। कहवे की रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ, इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले हमने एक बर्तन ले लिया है, इसमें हमने जो है 3 कप पानी डाला है, क्योंकि हमें 2 कप कहवा चाहिए तो हमने इसके अंदर 3 कप पानी डालना है। जब इसको हम पकाएंगे तो 1 कप जो है खुश्क हो जाएगा और 2 कप तैयार हो जाएगा। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, इसको हमने पहले पानी डाला 3 कप, अब हम इसको फ्लेम पे रख देंगे ताकि ये गर्म हो जाए, क्योंकि हमने ठंडे पानी में नहीं डालना कुछ भी। और इसके सबसे पहले मैंने ले लिया अदरक। अदरक जो है ये मैंने 1 इंच का एक पीस है और इस तरह मैंने 2 पीस लिए, क्योंकि 2 कप मैं बना रही हूँ। और अदरक जो है वो आपको पता है कितना फ़ायदेमंद है। अदरक के तो फ़ायदे गिने नहीं जा सकते। इससे हमारे गले का दर्द ख़त्म होता है, स्वेलिंग ख़त्म होती है, आवाज़ बैठ जाए उसमें भी बहुत ज़्यादा मदद देता है ठीक करने में, बलगम वगैरह हो, और इसमें बड़ा मुफीद है। और हमारे ओवरऑल पूरी बॉडी के लिए ना ये बहुत अच्छा है। इसको मैंने इस तरह से क्यूब्स कर लिया, आप चाहे तो इसको मैश भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका हमने पूरा फ़ायदा लेना है, इसको हमने ज़ाया नहीं करना। इसलिए हमने इसको जो है ना हमने छोटे छोटे पीस में कर लिया है। और पानी में बबल बनना शुरू हो गए हैं तो इसमें हम जो है अदरक ऐड कर देंगे और इसको पकने के लिए रख देंगे। और दूसरी चीज़ क्या हम इसमें ऐड करेंगे वो ये है कि हमने ले ली है 4 अदद लौंग, जो बहुत अच्छी हैं हमारे लिए, गले के लिए भी, और 2 सब्ज़ इलायची मैंने ले लिया और 2 पीस मैंने दालचीनी के ले लिए, और भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। और अब हम इसमें और क्या ऐड करेंगे, इसके अंदर हम ऐड करेंगे बे लीफ। पता है इसके कितने फ़ायदे आपको? पुरानी से पुरानी खांसी को ख़त्म करने की ताकत रखता है ये तेज़ पत्ता जो होता है। तो इसको हमने इस तरह 2 कप बना रहे हैं तो 2 पत्ते लिए हैं, इसको मैंने तोड़ लिया हाथों से, और तोड़ के हम इसको इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब हमने इसको नॉर्मल आंच पर पकने के लिए रख देना है, को 5-7 मिनट ये पकता रहे। जब आपने देखना है 2 कप रह गए, 1 कप खुश्क हो गया, तो ये बिल्कुल रेडी है। आप इसको पिए, नीम गर्म आपने पीना है, ठंडा करके नहीं पीना। और सिप सिप लेके जितना आप चाय पी सकते हैं, चाय में आप जितनी गर्म चाय पी सकते हैं उतना गर्म आपने कहवा पीना है। अब ये देखें, ये मेरा कहवा जो हो गया बिल्कुल रेडी। एक चीज़ जो मैं आपको कहना भूल गई हूँ, जब भी आप किसी किस्म का कहवा बनाते हैं, कहवा पकते वक्त आपने इसको ढाँपना ज़रूर है, ठीक है? तो आपने ढाँप के इसको पकाना है। ये देखें बिल्कुल रेडी हो गया है। इसको आपने एक दफ़ा घर में ज़रूर ट्राई करना है। जिसको ज़्यादा मसला है वो कम से कम 2 टाइम पिए, सुबह शाम, 1 वीक तक वो यूज़ करे। और जिसको इतना मसला नहीं है उसको 1-2 दफ़ा पीने में उसका रिज़ल्ट मिल जाएगा। इसके अंदर 1 टीस्पून आप शहद ऐड करें और इंजॉय करो। मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।